हर्षित, निखिल और तुषार, ये तीनों एक रोबोटिक स्टार्टअप चलाते हैं। निखिल शहडोल मध्य प्रदेश से है, हर्षित कानपुर से है और तुषार आगरा से है। कोविड के टाइम पे इनका रोबोटिक्स बिजनेस लगभग बंद हो गया था क्योंकि सब कुछ बंद था, लेकिन इन्होंने तय किया कि हम लोग इंडिया को कोविड से लड़ने के लिए एक बहुत वर्ल्ड क्लास वेंटिलेटर बनाएंगे। पहले लॉकडाउन के बीच 2020 में मार्च से लेकर जून तक सिर्फ 90 दिनों में इन तीनों ने और इनके साथियों ने मिलकर इनकी कंपनी जो है नोकार्क रोबोटिक्स 90 दिनों में एक वर्ल्ड क्लास वेंटिलेटर का निर्माण किया जो मार्केट में उतारी गई और बहुत सक्सेसफुल भी हो गई। ये कैसे हुआ? टेक्नोलॉजी की वजह से छोटे शहरों के लोग जो पहले बड़े शहरों से दूर रहते थे, कट ऑफ रहते थे, अब टेक्नोलॉजी ने उनको जोड़ दिया है सिर्फ बड़े शहरों तक नहीं, दुनिया से।